हम डिस्कस कर रहे थे एचडीडी का, यहाँ पे हमने सारा इसका किया था, ठीक है, कि कितनी एचडीडी लगाई हुई है वो सारा मेंशन होगा, और उसके बाद टोटल कैपेसिटी, फ्री स्पेस, एस्टिमेटेड टाइम ऑफ रिकॉर्डिंग, डेट एंड टाइम जो है एक दिन के अंदर कितना होगा, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, ये ऑप्शन जो है ये जहाँ पे आईडी लिखा हुआ है, ये जो मतलब इनिशियलाइजेशन का ऑप्शन है, जिसके जरिए आपकी हार्ड डिस्क जो है वो सारी की सारी फॉर्मेट होती है। यानी बाद जो डीवीआर है, बाद जो कंपनियों के डीवीआर है, उनके अंदर जो है वो बकायदा फॉर्मेट का ऑप्शन होता है या डिलीट का ऑप्शन होता है। इसके अंदर जो है वो इनिशियलाइजेशन का ऑप्शन है, यानी जितने भी हाइड्रोजन के ब्रांड है उनमें मैक्सिमम के अंदर या सारों के अंदर ये इनिशियलाइजेशन का ऑप्शन है, जिसके जरिए आप अपनी हार्ड डिस्क जो है वो सारी की सारी फॉर्मेट कर सकते हैं। या जब भी आप न्यू जो है वो इंस्टॉल करेंगे हार्ड डिस्क, तो आपको एक मंथ बाद उसको फॉर्मेट करके जो है वो लगाना पड़ेगा, फिर आपका स्टेटस जो है वो नॉर्मल यहाँ पे शो होगा, तो आपकी हार्ड डिस्क ठीक है, इवन के वो आपको चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। देखिए जब हम इसके ऊपर अगर क्लिक करते हैं तो वो बताता है कि प्लीज सिलेक्ट द आइटम फर्स्ट, यानी कौन सी आपने हार्ड डिस्क करनी है फॉर्मेट, उसको पहले सिलेक्ट करें। अगर हम करके उधर से सिलेक्ट करके जस्ट इसको चेक करते हैं कि क्या देता है ऑप्शन, ठीक है। अब देखिए वो कह रहा है इनिशियलाइजेशन विल अरेज ऑल डाटा ऑन द एचडीडी। कंटिन्यू अगर आपने करनी है तो आप ओके करेंगे, इवन के आप, क्योंकि हमारा डाटा पड़ा हुआ है हम इसको नहीं करना चाह रहे, इस वजह से हम नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ से आप उसको फॉर्मेट करेंगे तो वो सारी की सारी हार्ड डिस्क आपकी फॉर्मेट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है, ठीक है। अगर तो आपकी मसलन एक से ज्यादा एचडीडी लगी हुई है तो वो भी वहां पे शो होगी। और ये जो एचडीडी है ये नेटवर्क एचडीडी है, यानी अगर आपने इसकी क्लाउड पे स्टोरेज करनी है या नेटवर्क के ऊपर स्टोरेज करनी है तो यहाँ पे आप जो है ना वो उसके मुताबिक अपना आईपी एड्रेस देंगे और एचडीडी जो है ना वो डिटेक्ट करेंगे। देखिए वो बता रहा है कि नेट एचडीडी कौन सी आप सिलेक्ट कर रहे हैं, कितनी है आपके पास, ठीक है। उसके बाद इसको अगर बैक करें तो लिखा है नेटवर्क अटैच स्टोरेज, NAS, नेटवर्क अटैच्ड स्टोरेज, यानी जो आपकी नेटवर्क के साथ आपकी अटैच स्टोरेज है उसको आपने सिलेक्ट करना है। दूसरा आईपी जो है ना वो सेंडर, यानी किसी आईपी के ऊपर जो है ना आप अपनी स्टोरेज करना चाहते हैं, कोई खास आईपी जो है ना आपने लगाया हुआ उसके ऊपर आप स्टोरेज करना चाहते हैं तो उसके मुताबिक आप सिलेक्ट करेंगे। नीचे आप जो है ना वो यहाँ पे जो आपकी एचडी का आपका आईपी एड्रेस है, नेटवर्क का आपने बनाया हुआ वहां पे क्लाउड का, उसका आईपी एड्रेस देंगे। नीचे जो है ना वो नेट एचडी डायरेक्टरी है, यानी उसके मुताबिक आपकी सारी इंफॉर्मेशन जो है इसके अंदर आ जाएगी और ये आप उसके साथ अटैच कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके जो है ना एडवांस ऑप्शन है कि अगर आपकी ज्यादा हार्ड डिस्क नहीं ये आप लग रही इसमें एक मखसूस स्टोरेज के अलावा, तो आप जो है ना उसकी नेटवर्क के ऊपर स्टोरेज कर सकते हैं बासानी तरीके से, ठीक है।